हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना एक छोटा सा टिप जिसको मैं फॉलो करती हूँ होली खेलने से पहले, ताकि मेरे हेयर और मेरी स्किन होली कलर से डैमेज ना हो। सो प्लीज गाइस, लेट्स स्टार्ट इट। तो मेरा बेस्ट और इजी मेथड अपनी स्किन और अपने हेयर को प्रोटेक्ट करने का ये है कि आपने मस्टर्ड ऑयल ले लेना है और मस्टर्ड ऑयल में थोड़ी सी एलोवेरा जेल को कर लेना है मिक्स, और इस मिक्सचर को अच्छी तरह से अपने स्कैल्प पे अप्लाई कर लेना है और अपनी पूरी हेयर लेंथ के ऊपर कर लेना है अप्लाई। यानी कि अच्छी तरह से आपने इस मिक्सचर को अपने पूरे हेयर पे कर लेना है अप्लाई, ताकि होली खेलने के टाइम पे आपके जो हेयर है, आपकी स्कैल्प है, डैमेज ना हो। और इसी मिक्सचर को आपने अपने फेस पे भी अप्लाई कर लेना है और अपने हैंड्स पे भी अप्लाई कर लेना है, ईयर पे, नेल्स पे अप्लाई कर लेना है। जितनी स्किन आप एक्सपोज कर रहे हो होली खेलने के टाइम पे, जितनी यानी कि कवर नहीं की आपने स्किन, उस एरिया पे अच्छी तरह से इस मिक्सचर को कर लेना है अप्लाई। और मस्टर्ड ऑयल को अप्लाई करने का बेनिफिट ये है कि ये आपके लिए एक नेचुरल सनस्क्रीन का भी काम करेगा, जिसके कारण होली खेलने के टाइम पे ये आपको हार्मफुल सनरे से भी करेगा प्रोटेक्ट, ताकि आपको सेपरेट सनस्क्रीन अप्लाई करने की जरूरत ना पड़े। तो बेस्ट और इजी मेरा मेथड है होली कलर से अपनी स्किन और हेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए। मस्टर्ड ऑयल में मिक्स करनी है आपने सिंपल एलोवेरा जेल और कर लेना है अच्छी तरह से अप्लाई। और याद रहे कि आपने एक घंटा पहले, यानी कि होली खेलने के एक घंटा पहले, इस मिक्सचर को अच्छी तरह से अपने हेयर पे और अपनी स्किन पे करना है अप्लाई। अगर क्लोथ के रिगार्डिंग में अपना एक टिप शेयर करूं तो मैं आपको यही सजेस्ट करती हूं, जिसको मैं अक्सर करती हूं फॉलो, आपको हमेशा ब्लैक कलर के फुल स्लीव टी शर्ट या तो वेयर करनी चाहिए या ब्लैक कलर का फुल स्लीव कुर्ता वेयर करना चाहिए। यानी कि होली खेलने के टाइम पे आपको ब्लैक कलर के कॉटन के क्लोथ ही करने चाहिए वेयर। सो ओवरऑल गाइस, ये था मेरा एक छोटा सा टिप हेयर केयर और स्किन केयर के रिगार्डिंग होली खेलने के टाइम पे। तो मैं आपको ये सजेस्ट करती हूँ कि आप डेफिनेटली इस बार इस टिप को करें फॉलो और अपने हेयर को और अपनी स्किन को डैमेज होने से बचाए। और मैं लास्ट में आपको यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि आपको सूखे रंगों से ही होली खेलनी चाहिए, पानी वाली होली को प्लीज आप अवॉइड करें, ताकि पानी की वेस्टेज ना हो। तो ये था मेरा आज का ओवरऑल वीडियो। हैप्पी होली, सेफ होली, एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।